अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। वेलकम बैक अनदर यम्मी रेसिपी। और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और विंटर एंजॉय कर रहे होंगे। हम भी खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये आपको पता है कि जैसे आजकल बच्चों की छुट्टियां हैं, तो उनके घर में रह के उनका सारा दिन कुछ ना कुछ बस मज़े का खाने का दिल करता है। आज बच्चों का दिल कर रहा था मैक्रोनीस खाने का, तो मैंने सोचा चलें साथ मैक्रोनी बनाते हैं, साथ हम इसकी वीडियो रिकॉर्ड करके आपके साथ भी शेयर करते हैं। क्विक रेसिपी जो आप जब कुछ ना समझ आए बनाने के लिए तो मिनट में हम बनाकर बच्चों को रेस्टोरेंट स्टाइल की मैक्रोनी घर में बनाकर दे सकते हैं। चलें जी, हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम लोगों ने एक पैन लेना है, उसमें पानी बॉईल करने के लिए रख देना है। 1 चम्मच उसके अंदर हमने नमक ऐड किया था और 1 से 1.5 टेबल स्पून मैंने ऑयल ऐड किया था। उसके बाद जो मेजरिंग कप होते हैं वो 2 कप मैंने मैक्रोनी ऐड कर दिए थे जब पानी में बॉयल आ गया था। अब ये मैक्रोनी हमारी ऑलमोस्ट रेडी हो गई थी, बस थोड़ी सी कसर थी। हमने इसको फुली कुक नहीं करना, इसको हमने 90% कुक करना है और 10% बाकी वो जो जब हमारा बाकी प्रोसेस है वो उसके साथ ही कुक हो जाएगी। मैक्रोनी हमारी यहाँ पर बॉयल हो गई थी। उसके बाद हम अपना बाकी नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। उसके लिए हम एक पैन के अंदर लेंगे 1 से 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल ले लें, आप घी ले लें, बटर ले लें, जो आपका दिल करे आप ऐड कर सकते हैं। और इसके अंदर हम लोग डाल देंगे 1 टेबल स्पून गार्लिक क्रश्ड। इसको फिर हम लोगों ने हाई फ्लेम पर नहीं कुक करना, क्योंकि हाई फ्लेम पर ये जल्दी जल जाता है, और इसको हमने मीडियम फ्लेम पर पकाना है अच्छा सा। जैसे ही इसकी मज़े की खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगी और ये लाइट ब्राउन हो जाएगा, फिर हम इसको अंदर अपना चिकन ऐड कर देंगे। कलर देखें इसको, बस हमने इतना सा ब्राउन करना है, लाइट ब्राउन सा। और फिर इसके अंदर हम लोगों ने चिकन ऐड कर देना है। चिकन मेरे पास था तकरीबन 200 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा ही था, और इसके मैंने बारीक स्ट्रिप्स टाइप की ना कटिंग कर दी थी। और सारी चीज़ों की वेजिटेबल्स और चिकन जो भी है उसकी कटिंग आपने एक ही स्टाइल की करनी है, तो फिर वो अच्छा लगता है। ये नहीं कि एक की कटिंग आप डिफरेंट कर दें, किसी की डिफरेंट, तीनों की कटिंग आपने सबकी एक ही तरह करनी है। इसकी मैंने बारीक बारीक स्ट्रिप स्टाइल कटिंग कर दी थी। और इसको अब हमने घी में अच्छी तरह फ्राई करना है जब तक ये सॉफ्ट हो जाए और इसका कलर चेंज ना हो जाए। ये देखिए, आप देख सकते हैं जैसे लाइट ब्राउन कलर होगा ना, घी छोड़ना शुरू कर देता है। इसका पानी भी ड्राई हो गया हुआ था और ये बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन सा कलर हो गया था चिकन का। और चिकन हमारा कुक भी हो गया था, क्योंकि बोनलेस चिकन है, ये मिनट में कुक हो जाता है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे 1 कप से थोड़ी सी कम कैरेट। ये देखें, इसकी भी मैंने बारीक स्ट्रिप स्टाइल की कटिंग की हुई थी। 1 कप कैरेट ऐड करेंगे। ये थोड़ा टाइम लेती है सॉफ्ट होने में, इसलिए इसको हम सबसे पहले ऐड करेंगे। फिर हम इसके साथ ही इसकी थोड़ी देर भुनाई करेंगे, फ्राई करेंगे चिकन के साथ। फिर अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे 1 कप शिमला मिर्च। इसकी भी वैसी कटिंग थी, लंबी लंबी बारीक सी, जैसे कैरेट और चिकन की थी। इसके साथ इसको भी हम ऐड करेंगे और फिर हम इसको थोड़ी देर के लिए कुक करेंगे इसके साथ ही। और फिर हम जो है ना इसके अंदर बंद गोभी 1 बोल ऐड कर देंगे, क्योंकि बंद गोभी को तो इतना ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है। वेजिटेबल्स हमने ओवर कुक नहीं करनी, क्योंकि जो इसका क्रंची सा फ्लेवर टेस्ट आता है ना, वो अच्छा लगता है, तो वो बाकी रहना चाहिए, इसलिए हमने इनको ओवर कुक नहीं करना। बस हमने थोड़ा सा 3 से 4 मिनट के लिए सौटे करना है चिकन के साथ, ताकि एक दूसरे के साथ इनका फ्लेवर ऐड हो जाए, एक दूसरे मिक्सअप हो जाए। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून सॉल्ट। स्पाइसेस बहुत आपने केयरफुली ऐड करने हैं, एक्सेस जो हो जाते हैं ना वो फिर अच्छे नहीं लगते। और 1 टीस्पून हमने इसमें ब्लैक पेपर ही ऐड करनी है। बस ये 2 मसाले जो हैं हमारे ड्राई, वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे। उसके बाद हमने इसमें कोई ड्राई मसाला नहीं ऐड करने। अब हम इसमें 1 टेबल स्पून सोया सॉस लेंगे, एक से थोड़ी सी ज़्यादा थी। और फिर हम इसके अंदर लेंगे 1 1.5 से 2 टेबल स्पून चिली गार्लिक सॉस। ये भी, इसका भी बड़ा मज़े का फ्लेवर आता है। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे 1 टेबल स्पून विनेगर, वाइट विनेगर। बस जी, ये हमारे सारे स्पाइसेस थे बिल्कुल। अब हम इसको पकाएंगे। अब एंड में हमने 2 चीज़ें ऐड करनी है, कि वो अगर अभी हम ऐड कर देंगे तो उसका उस तरह का फ्लेवर नहीं आता जो एंड में ऐड करने से आएगा। और अब जो हमारी मैक्रोनी बॉयल थी, अब हम वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। बहुत ही मज़े की बनी थी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल थी। आपने ज़रूर ट्राई करनी है। और वेरी क्विक, बहुत इजी। लाइट चली गई हुई थी यहाँ पे, और लाइट रोशनी का थोड़ा इशू था, लेकिन फिर भी मैंने कम वीडियो बना ही ली थी। तो ये बड़े मज़े की बनी थी, बच्चों को बहुत पसंद आई थी। ना ही ओवर स्पाइसी थी ना फीकी थी। बाकी आप खाने के टाइम है अगर कुछ ऐड करना चाहें थोड़ा बहुत तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज़ इट वाज परफेक्ट, जैसे हम रेस्टोरेंट में खाते हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल थी।
अब सारी वेजिटेबल्स और सारी चीज़ें डाल के हमने इसको मिक्स कर लेना है। अब हम इसके अंदर डालेंगे 4 से 5 टेबल स्पून टमाटो केचप। केचप अब हमने डालना है। ये अगर हम, क्योंकि ये तो ऑलरेडी कुक होता है, इसलिए इसको हमने एंड में डालना है। अगर हम शुरू में डाल देंगे तो इसका फ्लेवर सही नहीं आएगा। और साथ साथ आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, हिट द बेल आइकन, ताकि आने वाली जो भी मैं नई वीडियोस बनाऊं, कुकिंग करूं, उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और सबसे एंड में हमने डाल दिया इसमें हाफ़ टेबल स्पून ऑरिगेनो। इसकी भी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का फ्लेवर आता है और ये बहुत मज़े की बनी थी। आपने ज़रूर ट्राई करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों को बहुत पसंद आई थी। और मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, कमेंट किया करें अच्छे अच्छे, और रिव्यूज़ आपने दिया करें कि आप रेसिपीज़ ट्राई करते हैं कि नहीं। और मेरी वीडियो पसंद करने के लिए थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़, टिल द नेक्स्ट वीडियो।